જહાંગીરાબાદ સ્થિત ધી રેડિયન્ટ ઇન્ટરનેશનલ સ્કૂલમાં આજ રોજ બુધવારે ત્રણસો પચાસ જેટલા વિદ્યાર્થીઓ ઇકો ફ્રેન્ડલી ગણેશ પ્રતિમા વર્કશોપમાં ભાગ લઈને માટીમાંથી ગણેશજીની મૂર્તિ બનાવવાની તાલીમ પ્રાપ્ત કરી હતી બાળકોએ ટેરાકોટા ક્લે એમડીએફ બોટ્સ ક્લબિંગ ટૂલ સામગ્રી દ્વારા હાથની કારીગરીથી માટીને આકાર આપી ઉત્સાહભેર માટીમાંથી મૂર્તિઓ બનાવી આ તાલીમનો ઉદ્દેશ માટી કળા અંગે જાણકારી આપવી અને પરંપરાગત આપવી અને પરંપરાગત કળાને પ્રોત્સાહિત કરવાનો છે જે પર્યાવરણને શુદ્ધ રાખવામાં મદદરૂપ થશે बाड़ों को ने शाला तरफ से प्रोत्साहन रूपे क्रिएटिव डेवलपमेंट सर्टिफिकेट एनायत कराया था शाला परिवार तरफ से विद्यार्थियों नवा नवा कौशल्य प्रतिभा वधु प्राप्त करे तमज भविष्य में सारी जिद्धि मेड़े ती प्रेरणा आपी थी मेरा नाम नीव पटेल है और और मैं द रेडियन इंटरनेशनल स्कूल से बात कर रहा हूँ आज हम गणेश मेकिंग के बारे में सीख रहे हैं और यहाँ हम और यहाँ हम बीस से दोस्त बना रहे हैं आप ये गणेश जी बना रहे हो कि तो बन जाने के बाद आप क्या करोगे हम जब ये बन जाएगा तो हम उसको घर पे ले जाएंगे और उसको गणेश चतुर्थी के रूप रूप में बनाएंगे त्योहार बनाएंगे विसर्जन कहाँ पर करोगे विसर्जन हम उसको पानी में करेंगे और वो भी घर पे ये इको फ्रेंडली बना रहे हो इसकी आपको समझ किसने दी स्कूल ने किस तरह से आपको ये समझाया है और जो ये माटी है और क्ले है वो आपको कहाँ से मिली वो भी बताइए यह माटी और क्ले हमें स्कूल में से ही दी है और और जो सर है वो वो भी हमें अच्छे से सिखा रहे हैं आपने इससे पहले ये अपने घर में इस तरह से इको फ्रेंडली गणपति बनाए हैं नहीं कभी भी नहीं बना ये ये फर्स्ट आए तो उनकी पूजा और उसमें आपको किस तरह का उत्साह है ये हमें आ, हम तो बहुत साल से कर रहे हैं लेकिन इस साल हमें बहुत मज़ा आएगी क्योंकि हमने खुद से बनाया है इसलिए कितनी समय लगता है ये बनाने में आपको एक घंटे में और ये आप आ, आ, बनाने में आप कितने दोस्त एक साथ में बैठे हुए सब अलग अलग काम करते हो कि सबकी अलग अलग गणपतियाँ बनती है अलग अलग गणपतियाँ बनती है और साथ में ही बैठते हैं हम आप आपके जैसे जो दो, दूसरे दोस्त हैं उनको क्या मैसेज देना चाहेंगे? हम ये आ, ये यही से दोस्त को कहना चाहते हैं कि सबको पीओपी मत लाओ, इको फ्रेंडली गणित गणित जिला हो इससे पर्यावरण भी ठीक रहेगा। नमस्कार, मैं शताक्षी पाटिल कक्षा आठ में अभ्यास करती हूँ। द रेडियट इंटरनेशनल स्कूल में आज गणेश वर्कशॉप का आयोजन किया गया है इसमें हम गणेश जी को कैसे बनाया जाता है यह सीखेंगे और इसमें हम सारे दोस्त मिलके एक साथ बैठ के गणेश जी बनाने वाले हैं जिसमें हमें बहुत ही ज़्यादा मज़ा खुशी और उत्साह होगा इसकी वजह से हम सबको क्ले और माटी से कैसे गणेश जी को बनाना है यह सीखेंगे इससे हम लोग यह सीखेंगे कि एक साथ मिलकर त्योहार कैसे मनाते हैं और गणेश जी को घर पे लेकर जाएंगे। जाएंगे कितने बच्चे अभी एक साथ तो ये बना रहे हो हम कुल बीस जन गर्ल्स में बना रहे हैं और बीस जन बॉयज हैं और हमें यह माटी के गणेश जी बनाने में एक घंटा लगा अब किस तरह से बना के आपने पहले ये कभी किया था एक्चुअली मैं पहली बार गणेश जी बना रही हूँ माटी से और ये एक्सपीरियंस मेरे लिए बहुत ही अच्छा था कि यहाँ के सर भी बहुत अच्छे से गणेश जी बनाना सिखाते हैं और इससे हम लोगों को पता चला कि ये जनरेशन में फ़ोन यूज़ करते हैं इसकी जगह हम लोग माटी से गणेश जी बनाएंगे इससे हमें पता चलता है कि हमें इस जनरेशन में भी हमें कितनी छोटी छोटी चीज़ों में भी कितनी मज़ा आती है हमेशा ज़रूरी नहीं है कि हम दुकान से ही गणेश जी लाए और उनका स्वागत करें खुद से बनाने में भी बहुत ही मज़ा आती है आपको तो ये क्ले और जो माटी है वो आप अपने घर से लेके आए हैं किस तरह से आपके पास आई है उसके बारे में भी बताइए। ये माटी हमें स्कूल में से दी गई है और इससे हम लोग गणेश जी बना रहे हैं और ये माटी जो है वो बहुत ऑर्गेनिक मटेरियल से बनी हुई है और इसमें क्ले भी मिक्सड है टाइम में आप ये गणेश जी बना बना सकते हो और इसके बाद ये बन जाने के बाद आप इसका क्या करोगे एक्चुअली मैं फर्स्ट टाइम बना रही हूँ तो मुझे एक घंटा लगेगा लेकिन अगर मैं प्रोफेशनल पहले दो तीन बार बनाऊँ तो मुझे आधा घंटा लगेगा और ये जो गणेश जी हम लोग यहाँ पे बना रहे हैं वो मैं अपने घर पे लेके जाके उनको एकदम प्यार से गणेश चतुर्थी मनाएंगे नमस्कार माई सेल्फ आनंद देसाई फ्रॉम द रेडियंट इंटरनेशनल स्कूल હું અહીં એકેડેમિક કોર્ડિનેટર ઇન્ચાર્જ તરીકે કાર્યરત છું આજે અમે સાડી ત્રણસો જેટલા બાળકોની સાથે ઇકો ફ્રેન્ડલી ગણપતિનો વર્કશોપ રાખ્યો હતો જે ઘણી સારી રીતે જઈ રહ્યો છે બાળકો ઘણું નવું નવું શીખી રહ્યા છે ઇકો ફ્રેન્ડલી ગણપતિ બનાવવાનો વિચાર લાસ્ટ ટાઈમ જ્યારે ગણેશ ઉત્સવ હતો અને ગણેશ વિસર્જન હતું ત્યારે પીઓપીની જે મૂર્તિઓ જ્યારે ડિસ્કાર્ડ કરવામાં પ્રોબ્લેમ આવી રહ્યો હતો તે સમયે મને એવું થયું કે બાળકોના થ્રુ આપણે એ લોકોના ભવિષ્યમાં એ લોકો માટીની મૂર્તિઓ જ બનાવે અને એ લોકોના પેરેન્ટ્સને પણ એ લોકો માટીની મૂર્તિ જ લાવવા માટે પ્રોત્સાહિત કરે તે માટે આપણે આવી રીતે વર્કશોપનું આયોજન કર્યું છે જેનાથી ઇકો ફ્રેન્ડલી અને પાણીની અંદર આરામથી ઇઝીલી પીગળી શકે

બધા ઘરમાં અલગ અલગ સિસ્ટમ હોય છે ઘણા બાળકો દોઢ દિવસના ગણપતિ કરવાના છે ઘણા ત્રણ દિવસના કરવાના છે ઘણા સાત દિવસના કરવાના છે અને અમારા દ્વારા એમને એવી ઇન્સ્ટ્રક્શન આપવામાં આવી છે કે ઘરે જ એ લોકો ટબની અંદર એમનું વિસર્જન કરશે અને એ જે પાણી છે તેને એ લોકો છોડવાની અંદર નાખી શકશે જે એ માટીના રૂપે કન્વર્ટ થઈ જશે આપણે જો વાતાવરણને બચાવીશું તો એ જ વાતાવરણ આપણને સારી અને સ્વચ્છ હવા આપશે અને ઓક્સિજન પૂરું પાડશે જેનાથી હું પણ એ જ કહીશ કે આપણે પીઓપીની મૂર્તિઓ નહીં લાવીએ અને માટીની મૂર્તિની સ્થાપના આપણા ઘરમાં અને આપણા મહલ્લામાં કરીએ જેનાથી વાતાવરણ શુદ્ધ રહી શકે પરેશ મારું સાક્ષી ન્યૂઝ સુરત